पाइप साथ। उसी का हो गया ना जो ये अपना आउटडोर खोला है, वो तो सारे एक जैसे ही होंगे। आराम से भाई, अपना ही है। हाँ चाबी दे दो, क्लिप निकालने होंगे ना। सीरीज है, इस पे गोल्ड स्ट्रिप है, वो प्लेन है, इस पे गोल्ड कलर की लाइनिंग है इस पे। चाहे बाहर नहीं निकालना हमें, बस इस पे ये गोल्ड कलर की स्ट्रिप, ये फिक्स स्पीड है ना, ऊपर की तरफ है। इसका आउटडोर सबके सेम है। तो जी इसकी पैकिंग और बढ़िया है, ये स्टाइल थी, इसमें गोल्ड प्लेट नीचे है ऊपर की बजाय। हाँ समथिंग लाइक दैट। हल्का हल्का, ज़्यादा नहीं, पैकिंग खराब नहीं हो, बस देख पाए। खोल दिया, इसकी ग्रिल अलग होगी ना। हाँ ग्रिल ऊपर पड़ी हुई है तो ठीक है, विंडो में ऐसे ही होता है। पैसा के साथ इसका 3 स्टार रेटिंग है।